हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूं तरंग इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में। तो दोस्तों आज ये वीडियो के अंदर आपको दिखाऊंगा होम थिएटर का एक नॉर्मल फॉल्ट। तो दोस्तों ये होम थिएटर का एक नॉर्मल पीसीबी आप देख सकते हो। यहाँ पर तीनों आईसी है। ये 2030 का आईसी है, बट आपको 2050 का आईसी भी यहाँ पर यूज़ हो सकता है। कुछ भी इसी तरह आईसी यूज़ होता है। तो मेनली ये पीसीबी का कॉमन फॉल्ट जो होता है, बहुत इसी तरह होम थिएटर के अंदर ये फॉल्ट अधिक देखा जाता है। तो चलिए क्या फॉल्ट है आपका सप्लाई देकर दिखाता हूँ, ठीक है। सप्लाई देने के बाद आप फॉलो कीजिए। मैं इसका अंदर कुछ भी एक्स्ट्रा स्पीकर कनेक्शन नहीं करके रखा है, बट ये टीवी का अंदर देखिए, सॉरी ये होम थिएटर का अंदर देखिए, इसका अंदर एक ये जो बेस स्पीकर है, तो ये स्पीकर ओनली कनेक्शन करके रखा है। तो चलिए एक बार सप्लाई देने के बाद इसका अंदर से जोर से हमिंग साउंड आता है। अब फॉलो कीजिए, मैं सप्लाई देकर आपको दिखाता हूँ। अब सुन सकते हो यह से जोर से हमिंग साउंड आ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों चलिए मैं सप्लाई को ऑफ कर देता हूँ। दोस्तों इसी तरह जब फॉल्ट आता है, 99% जो फॉल्ट होता है ये आईसी को ऑपरेट करने के लिए, सॉरी ये स्पीकर को ऑपरेट करने के लिए जो ऑडियो आईसी यूज़ होता है वो आईसी फॉल्ट होता है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए, ये जो आईसी देखिए, ये आईसी से इसका बेस आईसी को सप्लाई देता है, जो मेन बेस आईसी से आउटपुट होता है ऑडियो। और ये दो अलग अलग आईसी से अलग अलग स्पीकर ऑडियो आउटपुट देता है, ठीक है। तो फर्स्ट इसी तरह जब प्रॉब्लम आता है, सभी टेक्नीशियन क्या करता है कि ये बेस स्पीकर का जो लाइन होता है उसी का आईसी को चेंज कर देता है। तो दोस्तों इसीलिए मैं ये आईसी को चेंज किया। अभी आपको दिखा सकता हूँ, देखिए ये जो आईसी है, ये आईसी को मैं चेंज किया। आपको घुमा के दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों ये जो आईसी है, देखिए ये जो दो ग्रीन और रेड वाला, सॉरी ब्लू और वाइट वाला जो पॉइंट है, ठीक है, ये ब्लू और वाइट वाला पॉइंट देखिए, ये जो लाइन देखिए, इसका ये पिन से कनेक्शन है। तो ये आईसी को मैं चेंज किया। चेंज करने के बाद भी तब भी इसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, सेमी हमिंग प्रॉब्लम। तो दोस्तों इसीलिए मैं ये वीडियो में बना रहा हूँ। तो मैं अच्छा करके चेक करके देखने के बाद जब पता चला कि इस तरह जब प्रॉब्लम आएगा, तो ये पीसीबी का आप अच्छा करके देख सकते हो, कुछ भी यहाँ पर डायोड नहीं है। बहुत पीसीबी के अंदर एक डायोड देखा जाता है, वो डायोड फॉल्ट लेकर बजाय वो फॉल्ट होता है। और इसी तरह ये जो पीएफ आप देख रहे हो, ये पीएफ शॉर्ट होने का वजह इस तरह फॉल्ट हो सकता है। बट ये बेस आईसी के साथ इस तरह पीएफ नहीं है। तो दोस्तों ये आईसी का साथ ये पीएफ है और ये आईसी का साथ ये पीएफ है, ठीक है। बट ये छोटा छोटा जो पीएफ देखा जाता है, ये तीनों आईसी का साथ ये पीएफ देखा जाता है, ठीक है। मैं अच्छा करके चेक करके देखा, ये पीएफ ओके है, कुछ भी शॉर्टिंग नहीं है और कुछ भी पोजीशन शॉर्टिंग नहीं मिला। बट आपको दिखाने के लिए मैं ये जो आईसी देखिए, ये आईसी पर मैं एक बेस लगाया, ठीक है। बेस लगाने के बाद इसका ओरिजिनल आईसी मैं यहाँ पर लगाया। आपका टाइम मैं वेस्टेज नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए मैं ये आईसी को मैं बेस पर लगाया और ये आईसी को मैं यहाँ पर रख देता हूँ, ठीक है। और मेरा पास देखिए न्यू आईसी है, ये न्यू आईसी यहाँ पर मैं इंस्टॉल करूँगा। करने के बाद आपको दिखाऊंगा कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो ये जो इन्फॉर्मेशन आपको दिखाता हूँ ये वीडियो का अंदर, देखिए दोस्तों ये पुराना आईसी है, ठीक है। और ये आईसी का नंबर आपको बताऊंगा। तो चलिए मैं सप्लाई दे देता हूँ, ठीक है। देखिए दोस्तों मैं सप्लाई दे दिया और आप स्क्रीन पर फॉलो कर सकते हो। देखिए सॉन्ग बाज रहा है, ठीक है। दोस्तों चलिए मैं सप्लाई को ऑफ कर देता हूँ। देखिए मैं सप्लाई को ऑफ कर दिया। दोबारा आपको कंफर्म करने के लिए ये आईसी को मैं ओपन कर देता हूँ। देखिए ये आईसी को मैं ओपन कर दिया और यहाँ पर रखा है। और ये जो पुराना वाला आईसी देखिए, ये आईसी को मैं यहाँ पर लगाता हूँ। देखिए ये आईसी को मैं यहाँ पर लगाया। तो चलिए यहाँ पर इसी टाइम मैं सप्लाई देके आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों सप्लाई दे दिया और इसका हमिंग साउंड आप सुन सकते हो। हल्का ऑडियो का साथ जोर से हमिंग साउंड आ रहा है। तो चलिए आपको और कंफर्म करने के लिए मैं सप्लाई को ऑफ कर देता हूँ। ऑफ करने का बाद ये आईसी को ओपन करके ये न्यू आईसी मैं यहाँ पर लगाऊंगा। ये पिन थोड़ा सा हिल गया तो कोई बात नहीं, ये सीधा करना पड़ेगा। तो ये आईसी को मैं यहाँ पर लगाऊंगा। तो दोस्तों आप लोगों को दिखाने के लिए ये बेस मैं लगाया, ये बेस यहाँ पर नहीं था फर्स्ट टाइम, मैं ये बेस लगाया। आपको
टाइम मैं वेस्टेज नहीं करना चाहता हूँ, इसीलिए यहाँ पर मैं बेस लगाया। ठीक है, देखिए ये आईसी लगाया। चलिए मैं सप्लाई देके आपको दिखाता हूँ। देखिए सप्लाई दे दिया, देखिए दोस्तों कितना क्लियर साउंड आ गया। दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, और ये चैनल पर आप नया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। थैंक यू दोस्तों।